अस्सलाम वालेकुम। अल्फिया कुकिंग पैशन में आज हम बनाने वाले हैं डोनट। डोनट बनाने के लिए हमने सारे मेजरमेंट और इंग्रेडिएंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मैदा, पिसी हुई शक्कर, पिघला हुआ बटर, दूध, दही, विनेगर, बेकिंग पाउडर, नमक, बेकिंग सोडा और मिल्क पाउडर। अब हमें एक बाउल ले लेना है, उसमें डालना है दूध हमने आधा कप लिया है। उसमें अभी हमें ऐड करना है विनेगर हमें इसमें 1 टीस्पून ऐड करना है। अब एक बर्तन ले लीजिए, उसमें डालें मैदा, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर डालें, 1 टीस्पून बेकिंग सोडा और 1/4 कप सॉल्ट, 1 टेबलस्पून दही और मेल्टेड बटर, पिघला हुआ बटर डालना है हमें और पिसी हुई चीनी डालें और मिल्क पाउडर। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिला लेना है। इसमें हमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके एक आटा गूंद लेना है। इसे 1 घंटे के लिए रख दें। अब हमें इसे बेल लेना है। बहुत ज़्यादा मोटा ना बेले और बहुत पतला ना बेले, इसे मीडियम बेल लेना है इस तरीके से। अब हमें एक ग्लास की मदद से इसे गोल शेप कर लेना है और इसके अंदर ढक्कन या फिर कोई गोल कटर से गोल शेप दे दें और सारे डोनट्स बना के इसे हमें 5 मिनट के लिए रख देना है। अब हमें तेल धीमी आंच पे डोनट फ्राई करना है। डोनट को फास्ट आंच पे फ्राई ना करें और इसे गोल्डन फ्राई करें। फ्राई हो जाने के बाद डोनट फ्राई होने के बाद हमें वाइट और डार्क चॉकलेट कंपाउंड को मेल्ट करके ले लेना है। मैंने इसे डबल बॉयलर में मेल्ट की हूँ। अब उसमें हमें एक एक डोनट करके चॉकलेट में डीप करना है। पहले डार्क चॉकलेट में डीप की मैंने, उसके बाद हमें एक वाइट चॉकलेट में डीप करना है, साइड में रख दें और एक पाइपिंग बैग में मैंने चॉकलेट डालकर इस पे कुछ डिज़ाइन बनाई है। आप आपके हिसाब से कुछ भी कर सकते हो, स्प्रिंकल्स भी लगा सकते हो और मेरे डोनट बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी डोनट की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अल्लाह हाफ़िज़।